आज मैं बनाने वाली हूँ मेरी फेवरेट रेसिपी मलाई कोफ्ता। फट से सबसे पहले मैंने बॉल्स बना ली आलू पनीर और ब्रेड को मिक्स करके उन्हें कर लिया डीप फ्राई। कढ़ाई में देसी घी और खड़े मसाले प्याज टमाटर हरी मिर्च लहसुन अदरक डालकर सब पीस पास लिया और ग्रेवी तैयार कर ली। ग्रेवी को कोफ्ते के ऊपर डालकर और काजू और हरी धनिया से सजा बजा दिया और सोचा कि चलो निम्मी आंटी के घर देकर आती हूँ। निम्मी आंटी मलाई कोफ्ता को देखकर हो गई बहुत खुश और सुनाने लगी अपनी स्टोरी। एक बार बहुत मन करा मलाई कोफ्ता खाने का, तो कार में बैठे रेस्टोरेंट जाने के लिए अंकल गाड़ी चलाए जा रहे हैं और रोक ही नहीं रहे किसी रेस्टोरेंट पर। आंटी ने बोला हम कहाँ जा रहे हैं? अंकल ने बोला अभी तो फिलहाल लॉन्ग ड्राइव पर चल रहे हैं। गाड़ी के हो गए हैं ब्रेक फेल।